A very good morning to all of you dear students. Welcome back to Gyan Manjari Modern School YouTube channel. Myself Disha Pandya and today I am going to teach you English of Standard 4th. In our previous session we have completed unit number 7 with its hard words, glossary word and exercises. Okay. So today we are going to start a new poem with the name Why. Poem number 8 and its name is Why. Okay. So let's get it started. So first of all, what is the meaning of Why? Why means क्यों. Why का मतलब क्या होता है? क्यों. अगर हमें किसी से कोई क्वेश्चन करना है तो हम कहते हैं कि भाई ऐसा क्यों हुआ. ठीक है. सो फर्स्ट ऑफ ऑल हैव अ लुक ऑन अ येलो बॉक्स. ओके. चिल्ड्रन यूजुअली आर वेरी क्यूरियस एंड आस्क क्वेश्चंस. पेरेंट्स हैव अ टफ टाइम आंसरिंग देम. हैव यू एवर वंडर्ड व्हाई द स्काई इज ब्लू और अ लीफ इज अ ग्रीन. In this poem, a little boy asks a number of questions. Let's find out what he wants to know. Okay. देखिए ज़्यादातर बच्चे जो होते हैं छोटे छोटे बच्चे वो बहुत ही क्यूरियस होते हैं नया नया जानने के लिए. ठीक है. वो अक्सर ही अपने पेरेंट्स से कुछ ना कुछ क्वेश्चंस किए करते हैं कि भाई ये ऐसा क्यों है वैसा क्यों है ये क्यों हुआ वो क्यों हुआ. उसका भी अगर पेरेंट्स उसको आंसर देते तो उसमें से भी वो कई तरह के अलग अलग क्वेश्चंस निकाल के और भी क्वेश्चंस करते रहते हैं क्योंकि उनके अंदर एक टाइप की क्यूरियोसिटी होती है कि ये सब क्यों हो रहा है. ठीक है. उनके माइंड में क्वेश्चन आता है कि भाई स्काई का कलर ब्लू क्यों है, समंदर का पानी ब्लू क्यों है, सोल्टी क्यों होता है. ओके. ये जो लीव्स होते हैं पेड़ के वो ग्रीन क्यों होते हैं. तो ये सारे क्वेश्चंस छोटे छोटे बच्चों के दिमाग में आते रहते हैं. ठीक है. सो यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही है. इस पोएम के अंदर भी एक लिटिल बॉय की स्टोरी है जो अपने माइंड से अपने आप में जो क्वेश्चंस उसके दिमाग में उठते हैं और वो उसके क्वेश्चंस के आंसर जानने की ट्राई करता है. ठीक है. सो बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम है. सो हम स्टार्ट करते हैं. ओके. ओके डियर स्टूडेंट्स, फर्स्ट ऑफ ऑल आई एम गोइंग टू रिसाइट द पोएम. ओके. पहले मैं पूरी की पूरी पोएम वंस रिसाइट करती हूँ एंड लेटर आई विल एक्सप्लेन ऑल द लाइन्स टू ऑल ऑफ यू. ओके. सो फर्स्ट स्टेंजा. I know a curious little boy who is always asking why. Why this, why that, why then, why now, why not, why by and by. Stanza number 2. He wants to know why wood should swim, why lead and marble sink, why stars should shine and winds sound blow. Third stanza, and why we eat and drink, he wants to know what makes the clouds and why they cross the sky, why sinks the sun behind the hills and why flowers die. Now turn the page. He wants to know why winds should come from the blows nose, why pop guns should go pop and why the ocean ebbs and flows. Next stanza, he wants to know why fish have gills and why boys cannot fly, why steam comes from the kettle spout and rain falls from the sky. Next stanza, he wants to know why coal should burn and not a bit of stone, how seeds get in the apple core and marrow in the bone. He wants to know why ice should melt, why spiders eat flies, why bees should sting and why the yeast should make the dough to rise. Last stanza, some of his ways are not too hard to answer if you will try, but others no one ever yet has found the reason why. Okay. So ye thi hamari poem number 8. Now I'm going to explain the poem to all of you. So first stanza, look in the book and finger out wherever I reach. Okay. I know a curious little boy who is always asking why. Why this, why that, why then, why now, why not, why by and by. Okay. So first stanza में poet हमसे ये कह रहे हैं कि मैं एक little boy को जानता हूँ जो कि बहुत ही curious था. Curious था किसके लिए? नया नया जानने के लिए. जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनके दिमाग में ढेर सारे सवाल उठते हैं,
और वो अपने सारे के सारे क्वेश्चंस अपने पेरेंट्स से, अपने जो भी अल्डर ब्रदर या सिस्टर है, ग्रैंड पेरेंट्स हैं, उनसे पूछते रहते कि भाई ऐसा क्यों हुआ, वैसा क्यों हुआ, ये क्यों है, वो क्यों है। सो यहाँ पर भी पॉइंट हमें यही एक्सप्लेन कर रहे हैं कि मैं कैसे बॉय के बारे में जानता हूँ कि जो ऑलवेज पूछता रहता है कि वाई, ओके, वाई से क्वेश्चन करता रहता है कि वाई धिस, ये क्यों, वाई धैट, वो क्यों, वाई देन, उस वक्त क्यों, वाई नाउ, अभी क्यों, वाई नॉट, क्यों नहीं, वाई बाय एंड बाय, बाय एंड बाय यानी कि बिसाइड, बाय मीन्स बिसाइड यानी कि पास में, क्यों इतना पास में। फॉर एग्जाम्पल कि यहाँ पर वाई देन, वाई नॉट, वाई यस, वाई नो, इसका मतलब कि कोई भी क्वेश्चन के बाद का जो एंड होता है वो कि भाई ऐसा क्यों हुआ, वैसा क्यों हुआ, अभी क्यों हुआ, पहले क्यों नहीं हुआ, तो ये जो सारी क्यूरियोसिटी उसके दिमाग में रहती है, लिटिल क्यूरियस बॉय के माइंड में, वो इस क्यूरियोसिटी के चलते हुए कुछ ना कुछ क्वेश्चंस करता रहता है। और जो वो क्वेश्चंस होते हैं वो कैसे होते हैं, लेट्स सी, लुक ओवर स्टेंजा नंबर टू। ही वॉन्ट्स टू नो वाई वुड शुड स्विम, वाई लेड एंड मार्बल सिंक, वाई स्टार शुड साइन एवेंस सूट ब्लॉक। देखिए यहाँ पर ये जो छोटा बच्चा है उसके दिमाग में कौन कौन से क्वेश्चन होते हैं कि भाई ये जो लकड़ी होती है वो पानी में तैरती क्यों है, यानी कि फ्लोट क्यों करती है, स्विम क्यों करती है। वाई वॉन्ट्स टू नो वाई वुड शुड स्विम, यानी कि जो लकड़ी होती है, अगर आप पानी के अंदर किसी भी लकड़ी का टुकड़ा डालोगे तो वो उसके ऊपर फ्लोट करेगा यानी कि तैरेगा। तो उसके दिमाग में ये क्वेश्चन होता है कि अगर लकड़ी पानी में तैरती है तो वाई लेड एंड मार्बल सिंक, मार्बल्स होती है ना जो छोटी छोटी, अगर उसको पानी में डालोगे तो क्या होगा, वो पानी में डूब जाती है, ठीक है। और उसी तरह से लेड यानी कि किसी भी प्रकार की धातु, लेड का मतलब होता है किसी भी प्रकार की धातु। फॉर एग्जाम्पल अगर आप एक खील ही ले लें, ठीक है, आयरन की एक नोकीली खील ही ले लें और उसको पानी में डुबा दे तो क्या होगा, वो फ्लोट करेंगे या डूब जाएंगे, तो वो डूब जाएंगे। तो ये जो छोटा बच्चा है उसके दिमाग में ये क्वेश्चन होता है कि ऐसा क्यों है कि पानी के अंदर अगर लकड़ी का टुकड़ा डालो तो वो तैरता रहता है और अगर कोई लेड यानी कि किसी भी धातु की चीज़ वस्तु डालो तो वो डूब जाती है, ऐसा क्यों कि एक तैरता है एक डूबता है, अगर डूबना ही है तो दोनों को डूब जाना चाहिए और अगर तैरना ही है तो दोनों को तैरना चाहिए, देन वाई, वाई लेड शुड स्विम, सॉरी लेड शुड सिंक एंड वुड शुड स्विम, यानी कि वुड लकड़ी तैरती है और लेड है वो डूब जाती है, ऐसा क्यों। वाई स्टार शुड साइन एंड विंड शुड ब्लो, तारे जो आसमान में होते हैं वो चमकते क्यों हैं और जो पवन होती है, विंड यानी कि एयर, ओके, हवा, वो बहती क्यों हैं, चलती क्यों हैं, ऐसा क्यों होता है कि तारे आसमान में चमक रहे हैं, हवा क्यों बहती है, लकड़ी क्यों तैरती है, लेड क्यों डूब जाती है, क्यों यानी कि वाई, ये सब क्यों होता है, ऐसा क्वेश्चन वो छोटे क्यूरियस बॉय के माइंड में ये सारे क्वेश्चंस होते रहते हैं, ठीक है। नाउ नेक्स्ट एंसर, एंड वाई वी ईट एंड ड्रिंक, और हम पानी क्यों पीते हैं, हम खाते क्यों हैं, वाई नेसेसरी, ये सब क्यों होता है हमारे साथ। ही वॉन्ट्स टू नो वॉट मेक्स द क्लाउड्स, वो जानना चाहता है, वो छोटा लड़का वो जानना चाहता है कि ये जो क्लाउड्स है यानी कि बादल है उसको कौन बनाता है, ठीक है। एंड वाई दे क्रॉस द स्काई, और वो जो स्काई में बादल होते हैं वो किस तरह से स्काई को क्रॉस करते रहते हैं, जब भी वो बैठा होता है आसमान की ओर देखता है और उसको बादल दिखते हैं तो उसके मन में ये क्वेश्चन उठता है कि ये जो स्काई है उसके अंदर ये जो बादल है वो क्यों तैरते रहते हैं। एंड वाई दे क्रॉस द स्काई, वाई सिंक्स द सन बिहाइंड द हिल्स, ओके, फिर वो देखता है कि सनराइज होता है और वो जो हिल्स होती है उसके पीछे डूब जाता, तो उसके मन में ये क्वेश्चन होता है कि ये सूरज उगता क्यों है और फिर जब उग ही जाता है तो वो हिल्स के पीछे जाकर छुप क्यों जाता है। एंड वाई फ्लावर्स डाई, एंड वाई फ्लावर्स डाई यानी कि सुबह को जब हम उठते हैं तब हम देखते हैं कि फ्लावर्स खिलते हैं, ठीक है, शाम के वक्त को वो मुरझा जाते हैं। हियर पॉइंट मीन्स टू से दैट कि फ्लावर्स मुरझा क्यों जाते हैं, अगर वो उगते हैं तो फिर मुरझा क्यों जाते हैं, तो कौन कौन से क्वेश्चंस पॉइंट के पॉइंट है वो कह रहे हैं कि जो लिटिल क्यूरियस बॉयज है बॉय है उसके माइंड में कौन कौन से क्वेश्चन हुए कि लकड़ी क्यों तैरती है, मार्बल एंड लेड क्यों सिंक हो जाती है पानी में, देन स्टार्स क्यों साइन करते हैं, वाइन क्यों ब्लो करती है, हम
ईट एंड ड्रिंक क्यों करते हैं, वाई, ये जो क्लाउड्स है उसको कौन बनाता है, देन ये जो क्लाउड्स है वो स्काई को कैसे क्रॉस करते हैं, देन सन, वाई सन बी हाइड बिहाइंड द हिल्स, सन क्यों हिल्स के पीछे छुप जाता है, एंड फ्लावर्स क्यों मुरझा जाते हैं. ठीक है, ये सारे क्वेश्चंस वो जो लिटिल क्यूरियस बॉय है उसके माइंड में होते रहते हैं. देन टर्न द पेज. ही वॉन्ट्स टू नो वाई विंड शुड बी कम फ्रॉम द बिलोज नोज, वाई पॉप गन शुड गो पॉप, एंड वाई द ओशियन एब्स एंड फ्लोज. देखिए यहाँ पर ही वॉन्ट्स टू नो वाई विंड शुड कम. ओके, उसको ये ख्याल आता है कि भाई पवन क्यों आती है, हवा क्यों चलती है, वाई विंड शुड कम यानी कि हवा क्यों चलती है. फ्रॉम द बिलोज नोज, बिलोज यानी कि एक आवाज़, जब हवा चलती है, ठीक है, तेज़ हवा चलती है तो उसकी जो आवाज़ आती है गुर्राने की, हवा की, एयर की, उसको बोलते हैं बिलोज. ओके, तो उसके माइंड में ये क्वेश्चन आता है कि जब भी मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, सपोज़ कि मैं टेरेस पर खड़ा हूँ और हवा मेरे नोज़ से होकर गुजरती है तो मुझे जो आवाज़ सुनाई देती है बिलोज यानी कि गुर्राने की, हवा की, वो क्यों, वाई, वाई पॉप गन शुड पॉप, एंड वाई पॉप गन यानी कि अ टॉय गन. ओके, एक टॉय गन होती है जो कि बर्ड्स को डराने के लिए यूज़ की जाती है. ठीक है, हमारे यहाँ पर तो ऐसी गन शायद नहीं मिलती, लेकिन शायद ऐसी फॉरेन कंट्रीज़ में होगी एज अ टॉय, कि बर्ड्स अगर बैठे हो और वो गन चलाई जाए तो वो डरकर उठ जाते हैं, तो उस गन को क्या कहते हैं, पॉप गन कहते हैं. तो यहाँ पर क्या कहा गया है कि वाई पॉप गन शुड गो पॉप, एंड वाई, ये जो पॉप गन्स है वो पॉप की आवाज़ ही क्यों निकालती है, क्यों निकालती है. The ocean ebbs and flows. Ebbs, EBBS. Ebbs का मतलब होता है जो टाइड आती है ना समंदर के अंदर, सी के अंदर. ओके, टाइड आती है यानी कि उबाल आता है समंदर के अंदर, द मोशन ऑफ टाइड. ओके, जब पानी ज़्यादा होता है या तो फिर कम हो जाता है तो उस वो जो मोशन है उसको बोलते हैं ebbs. ओके, तो ये जो समुद्र है, दरिया है, उसके अंदर ये ebbs क्यों होता है, क्यों कभी कभी पानी ज़्यादा होता है, क्यों कभी कभी पीछे चला जाता है, कम हो जाता है, ये सारे क्वेश्चंस ये जो लिटिल क्यूरियस बॉय है उसके माइंड में राइज होते हैं. देन ही वॉन्ट्स टू नो वाई फिश हैव गिल्स. ओके, हियर गिल्स मीन्स वो जो मछली होती है, फिश. ओके, आपने शायद एक्वेरियम में या फिर कहीं पर भी देखी होंगी तो उसके सिर के ऊपर का जो वो पीच पंख होता है उसको बोलते हैं गिल्स, और वो जो पंख होता है उसी के कारण मछली सांस लेती है, फिश ब्रीदिंग करती है वाटर के अंदर. ठीक है, तो ये जो क्यूरियस बॉय है उसके माइंड में ये क्वेश्चन राइज होता है कि ये जो फिश है उसके ऊपर ये गिल्स क्यों होते हैं, एंड वाई बॉयज कैन नॉट फ्लाई. ओके, जब वो बाहर बैठकर देखता है तो बर्ड्स तो फ्लाई कर रहे होते हैं आसमान में, तो मैं यानी कि मैं एक बॉय हूँ तो मैं क्यों नहीं उड़ सकता, अगर बर्ड्स उड़ सकते हैं तो मैं क्यों नहीं. Why steam comes from the kettle spout? Okay, steam यानी कि जो होती है, क्या बोलते हैं उसको, steam यानी कि जो उबाल आता है पानी के अंदर और जो उसका evaporation होता है, तो वो जो गैस होती है उसको बोलते हैं steam. ठीक है, तो ये जो स्टीम है वो केटल के स्पाउट में से किस तरह से निकलती है, अगर आपने देखा होगा, आप इस सीन को इमेजिन कीजिए कि जब आप चाय पानी के लिए बैठते हैं घर के अंदर, फिर केटल रखी जाती है घर पर, चाय की किटली, ठीक है, केटल, तो उसकी जो वो नली होती है केटल की, स्पाउट यानी कि चायदानी की नली, तो उसके पाउट में से चाय के आने से पहले थोड़ी सी स्टीम निकलती है, तो वो बच्चा देखता है, वो सरप्राइज होता है, वो वंडर होता है कि ऐसा क्यों, चायदानी में के स्पाउट में से, स्पाउट यानी कि उसका मुख, चायदानी का मुख, उसके अंदर से ये स्टीम क्यों निकलती है. एंड रेन फॉल्स फ्रॉम द स्काई, और जब भी बारिश की यानी कि मॉनसून की सीज़न होती है, वो बैठकर बारिश देख रहा होता है, तब उसके दिमाग में ये भी क्वेश्चन होता है कि वाई रेन्स कम यानी कि बारिश क्यों होती है. ठीक है, सो इन दिस बोथ स्टेंजा कौन कौन से क्वेश्चंस उसके माइंड में राइज होते हैं कि वाई विंड शुड कम, वाई फ्रॉम द एबोज, ओके, बिलोज नोज,
फिर पॉपगन्स क्यों पॉप करती है एंड वाई ओशियन एब्स एंड फ्लोज, यानी कि ओशियन में एब्स क्यों फ्लो करती है, ठीक है। देन उसके माइंड में कौन सा क्वेश्चन आता है कि वाई फिश हैव गिल्स, फिश के ऊपर ये गिल्स क्यों है। देन वाइज बॉय, वाई बॉयज कैन नॉट फ्लाई, हम बॉयज जो है वो वाई फ्लाई नहीं कर सकते। देन कैटल्स के स्पाउट में से क्यों स्टीम बाहर निकलती है एंड बारिश क्यों होती है, ठीक है, रेन क्यों फॉल करता है। ओके नाउ नेक्स्ट स्टैंजा, ही वॉन्ट्स टू नो वाई कोल शुड बर्न एंड नॉट अ बीट ऑफ स्टोन, यानी कि उसके दिमाग में ये क्वेश्चन होता है कोल यानी कि कोयला, ओके, जो ब्लैक कलर का होता है जो जलाने के यूज में आता है, ओके, तो उसके माइंड में ये क्वेश्चन होता है कि ये जो कोल है वो बर्न करता है, इट्स ओके, लेकिन स्टोन भी वैसा ही होता है तो स्टोन क्यों बीट भी बर्न नहीं करता, बीट यानी कि थोड़ा सा भी, अगर ये कोल है ये बर्न करता है तो स्टोन, अगर आप किसी भी पत्थर के टुकड़े को लाकर जलाओगे तो क्या वो जलेगा, नहीं जलेगा, लेकिन अगर आप कोयले को यानी कि कोल को लाकर हीट करोगे तो वो जलेगा, यस वो जलता है क्योंकि वो उसका उसकी एक प्रॉपर्टी है जलना, ठीक है, लेकिन स्टोन नहीं जलता। तो ये जो लिटिल बॉय है उसके माइंड में ये क्वेश्चन आता है कि अगर कोल जलता है तो फिर स्टोन क्यों बीट भी नहीं जलता। हाउ सीड्स गेट इन द एप्पल कोर, ओ अभी देखो एक बहुत बड़ा क्वेश्चन उसके माइंड में आता है, आप सभी ने एप्पल का फ्रूट खाया ही है, ठीक है, एप्पल आप सब खाते ही हो, एप्पल को जब हम कट करते हैं तो उसके मिडल में क्या रहता है, थोड़े से सीड्स रहते हैं एप्पल के, ठीक है, तो ये जो बच्चा है उसके दिमाग में ये क्वेश्चन होता है कि ये जो एप्पल फ्रूट होता है उसके अंदर सीड्स क्यों होते हैं, उसके अंदर जाकर सीड्स किसने डाले, एंड मेरो इन द बोन, ओके, एप्पल कोर का मतलब होता है कि सेंटर इन साइड द एप्पल, ओके, एंड मैरो, मैरो का मतलब होता है सब्सटेंस इन साइड द बोन, हमारे जो बोन्स होते हैं उसके अंदर एक सब्सटेंस होता है, ओके, जो लिक्विड टाइप का होता है तो उस लिक्विड को मैरो बोलते हैं। तो ये बच्चे को ये भी क्वेश्चन होता है कि हमारे ये जो बोन्स है उसके अंदर मैरो किसने डाला, ओके, ये मैरो क्यों होता है। नेक्स्ट स्टैंजा, ही वॉन्ट्स टू नो वाई आई शुड मेल्ट, वाई स्पाइडर्स ईट फ्लाइज, why bees should sting and why the yeast should make the dough to rise, okay? यहाँ पर स्टेंजा में हमें क्या कहा गया है, he wants to know why ice should melt, वो जानना चाहता है कि ये जो बर्फ होती है वो पिघलती क्यों है, why ice should melt, यानी कि बर्फ पिघलती क्यों है, why spiders eat flies, यानी कि जो स्पाइडर्स होते हैं वो फ्लाइज को क्यों खा जाते हैं, स्पाइडर्स का जो फूड है वो क्या है, फ्लाइज है। तो बच्चे के दिमाग में ये क्वेश्चन होता है कि ये जो स्पाइडर्स होते हैं वो क्यों फ्लाइज को खा जाते हैं, वाई बीज शुड स्टिंग एंड वाई द यीस्ट शुड मेक द डो टू राइज, जो बीज होती है वो स्टिंग यानी कि काटती क्यों है, स्टिंग करना यानी कि काटना, बीज होती है वो काटती क्यों है, एंड यीस्ट, यीस्ट एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो बैक्टीरिया से बनता है और जो हम जो ब्रेड्स खाते हैं, ओके, मैदे की जो ब्रेड खाते हैं उसको फुलाने के लिए, केक को फुलाने के लिए या तो फिर डो को किसी भी मिक्सचर को फुलाने के लिए यूज़ में आता है। तो जब भी हम डो के अंदर यीस्ट ऐड करते हैं तो ये जो डो होता है, ओके, वो एकदम से ही फूल जाता है, बड़ा हो जाता है। तो ये बच्चा जब ये देखता है तो उसके दिमाग में ये क्वेश्चन आता है कि यीस्ट की वजह से कैसे डो राइस हो जाता है। Now, last stanza, some of his ways are not too hard to answer if you will try, but others, no one ever yet has found the reason why. देखिए, इसमें से कई सारे questions ऐसे हैं जिसके answer आप चाहो तो try करके दे सकते हो। जो जो questions यहाँ पर आए हैं poem के अंदर, उसमें से ढेर सारे questions ऐसे हैं जिसके answers आप दे सकते हो, ठीक है? लेकिन कुछ questions ऐसे भी हैं जिसके answer आप कभी भी नहीं दे सकते। For example, कि ऐसे कौन कौन से questions थे जिसके answer हमें नहीं मिल सकते, तो हम देखते हैं, ठीक है, first से, और वो भी questions देखेंगे जिसके answer हमें मिल सकते हैं। जैसे कि He wants to, second stanza से देखिए, he wants to know why wood should swim and why lead and marble sink. तो ये सब हम जानते हैं कि lead and marble का ये उनकी क्वालिटी है कि वो डूब ही जाती है, इसका साइंटिफिक रीज़न हमें पता है, एंड why should
वुड स्विम, तो इसका भी साइंटिफिक रीज़न देकर हम बच्चे को समझा सकते हैं। अभी नहीं समझा सकते क्योंकि वो छोटा है, लेकिन जब वो बड़ा हो जाएगा तब हम उसको फॉर एग्जांपल के साथ समझा सकते हैं कि वाई मार्बल सिंक एंड वाई वुडन फ्लोट, यानी कि स्विम। ठीक है, तो इसके आंसर हम दे सकते हैं। देन वाई स्टार शुड शाइन एंड वाई विंड शुड ब्लो, तो ये जो नेचुरल थिंग्स है उनके आंसर हम नहीं दे सकते। ठीक है, एंड वाई वी ईट एंड ड्रिंक, तो हम खाते और पीते क्यों हैं, तो कि जिंदा रहने के लिए, हमारे बॉडी को एक्टिव रखने के लिए। ही वॉन्ट्स टू नो वॉट मेक्स द क्लाउड्स, बादल कौन बनाता है, एंड वाई दे क्रॉस द स्काई, और वो स्काई को क्यों क्रॉस करते हैं, वाई सिंक्स द सन बिहाइंड द हिल्स, एंड वाई फ्लावर्स डाई। ओके, तो ये जो क्वेश्चंस है उसको हम समझा जरूर सकते हैं, लेकिन उसका कोई आंसर नहीं है। फूल का खिलना और मुरझा जाना एक रूटीन, उसका ये काम ही है, जब फूल खिलते हैं तो वो मुरझाते ही है, उसके पीछे कोई ज़्यादा बड़ा लॉजिक नहीं है। ठीक है, देन ये जो आवाज़ है वो क्यों आती है एयर की, पॉपगन्स है वो पॉपअप क्यों करती है, ठीक है, सी के अंदर टाइड क्यों आती है, एप्स क्यों आती है, ओके, तो वो बहुत सारा डिटेल में हम उसको समझा सकते हैं, लेकिन अभी वो छोटा है तो वो ये सब नहीं समझेगा, लेकिन उसके डेफिनेट आंसर एक्चुअली है। ठीक है, तो और भी ये जो बाकी के स्टेंजाज है उसमें भी ऐसा ही है, कोई ना कोई क्वेश्चन है जिसके आंसर या तो हम दे सकते हैं बच्चे को या तो हम नहीं दे सकते, और अगर थोड़ी ट्राई करें, थोड़ी ज़्यादा प्रैक्टिस करें, तो शायद हम उसके आंसर भी दे सकते हैं। ठीक है, सो हियर अवर पोएम नंबर 8 वाई इज कम्प्लीट। ओके, नाउ आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन द ग्लोसरी वर्ड्स टू ऑल ऑफ यू। ठीक है, सो पे अटेंशन टू द ग्लोसरी। ओके, पेज नंबर 63, बिलोज, अवर फर्स्ट वर्ड इज बिलोज, तो वॉट इज द मीनिंग ऑफ बिलोज, अ पीस ऑफ इक्विपमेंट यूज फॉर ब्लोइंग एयर। ओके, किसी भी इक्विपमेंट का एक पीस जो हवा को ब्लो करने के लिए हम यूज़ करते हैं, जैसे कि अगर हमारे घर में लाइट चली जाए, ओके, समर की सीज़न हो, बहुत ही गर्मी लगती हो, तो हम क्या करते हैं, ऐसा कोई कागज़ या तो फिर कोई भी पीस लेकर इस तरह से एयर ब्लो करते हैं और हमें हवा मिलती है। ठीक है, तो ये जो चीज़ है उसको क्या बोलते हैं, बिलोज। ठीक है, नाउ नेक्स्ट पॉप गन्स, तो व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ पॉप गन्स, अ टॉय गन यूज्ड टू स्केयर बर्ड, एक ऐसी टॉय गन जो कि बर्ड्स को डराने के लिए यूज़ की जाती है। नाउ एब्स, ई डबल बी एस, एब्स यानी कि द मोशन ऑफ द टाइड इन द सी मूविंग अवे फ्रॉम लैंड। ओके, एक ऐसी मोशन टाइड की कि जब दरिया के अंदर टाइड आती है और जब पानी पीछे जाता है, इस तरह से मोशन करता है, ऐसी मूवमेंट होती है, तो उसे बोलते हैं एब्स। ठीक है, नाउ एप्पल कोर, ए डबल पी एल ई सी ओ आर ई, एप्पल कोर मीन्स सेंटर, यानी कि इनसाइड ऑफ द एप्पल फ्रूट, जो एप्पल फ्रूट होता है उसका सेंटर पार्ट जो होता है, जिसके अंदर थोड़े से सीड्स होते हैं एप्पल के और थोड़ा सा हार्ड कोर पोर्शन होता है, तो उसको बोलते हैं एप्पल कोर। नाउ मेरो, एम ए डबल आर ओ डब्ल्यू, तो मेरो का मतलब क्या होता है, अ सब्सटेंस इनसाइड द बोन, बोन यानी कि हमारे ह्यूमन बॉडी के अंदर जो बोन्स होते हैं उसके बोन्स के अंदर का एक सब्सटेंस, जिसको बोलते हैं मेरो, और उसका फुल वर्ड है बोन मैरो, इस तरह से भी वो बोला जाता है। ठीक है, नाउ स्टिंग, स्टिंग यानी कि बाइट। ओके, तो जो बीज होती है वो कभी कभी बाइट कर लेती है, तो उसको बोलते हैं स्टिंग। ओके, कुछ भी नोकीली चीज़ अगर हमारे बॉडी को टच करती है और हमें कुछ हर्ट फील होता है, तो उसको बोलेंगे हम स्टिंग। नाउ यीस्ट, Y E A S T, yeast, yeast यानी कि a powder like substance that makes bread rise, okay? एक powder जैसा substance जो कि bread को rise करने में help करता है, okay? So here our glossary is also completed. आपको क्या करना है, आपको poem लिखनी है, first of all poem number 8 Y आपकी फेयर बुक के अंदर, then आपको glossaries लिखनी है, आप सब जानते हो कि किस तरह से glossary लिखनी है, and then आपको इसके hard words लिख। ओके, नाउ आई एम गोइंग टू राइट द हार्ड वर्ड्स ऑफ द पोएम नंबर 8 वाई। सो नंबर 1, क्यूरियस, सी यू आर आई ओ यू एस, क्यूरियस, सी यू आर आई ओ यू एस, Q
क्यूरियस यानी कि उत्सुक, कुछ भी नया जानने के लिए हमारे मन में जो भी एंथ्यूजियसम होता है उसको बोलते हैं क्यूरियस या तो क्यूरियोसिटी. ओके, नाउ लेड, LEAD, लेड यानी कि एक प्रकार की धातु जो कि वेटी होती है, वजनदार होती है, वजन में ज्यादा होती है. ओके, नाउ मार्बल, मार्बल यानी कि जो टॉय होता है ना, मार्बल गोल गोल होती है बॉल्स जैसी, उसको बोलते हैं मार्बल. एंड सिंक, सिंक का मतलब हो जाता है डूब जाना, SINK, सिंक यानी कि डूब जाना. नाउ ब्लो, BLOW, ब्लो का मतलब होता है फूंकना. ओके, नाउ गिल्स, GISS, गिल्स का मतलब होता है जो फिश होती है और फिश के हेड के ऊपर जो छोटे छोटे पंख होते हैं जिससे वो ब्रीदिंग करती है, तो उसको बोलते हैं गिल्स, मछली के सिर की तरफ का अंग जिससे वो सांस लेती है. नाउ नंबर 7, स्पाउट. ओके, तो स्पाउट का मतलब क्या होता है, चायदानी या तो केटल का जो मुख होता है, जो उसकी जो चायदानी की नली होती है, उसका आगे का जो सिरा होता है जहाँ से चाय निकलती है बाहर, उसको कहते हैं स्पाउट. ओके, नाउ स्टीम, स्टीम का मतलब होता है भाप. ओके, कोई किसी भी गर्म सब्सटेंस में से जो भाप बाहर निकलती है उसको बोलते हैं स्टीम. ओके, नाउ बिट, BIT, बिट, बिट का मतलब क्या होता है, थोड़ा सा, अ लिटिल बिट, हम इस तरह से बोलते हैं ना, अ लिटिल बिट, वो बिट का मतलब होता है थोड़ा सा. ओके, नाउ मेल्ट, तो मेल्ट का मतलब होता है पिघलना. ओके, मेल्ट होना, पिघलना. नेक्स्ट स्पाइडर, SPIDER, स्पाइडर यानी कि मकड़ी, जो जाले बुनती है वो स्पाइडर. ओके, नाउ डो, DOUGH, डो का मतलब होता है आटा, गूंदा हुआ आटा. ओके, जिससे हम रोटियां बनाते हैं, ब्रेड्स बनाते हैं, उसको बोलते हैं डो. इसका प्रोनाउंसिएशन किस तरह से करेंगे, DOUGH, डो. ऑल राइट, नाउ राइस, RICE, राइस यानी कि राइस होना, बड़ा होना, बढ़ना. ठीक है, राइस यानी कि बढ़ना. ओके, सो लेसन, ये जो पोएम थी वो बहुत ही इजी थी और इसमें हार्ड वर्ड्स भी सिर्फ इतने ही हैं. सो हियर आवर हार्ड वर्ड्स आर कंप्लीटेड. प्लीज राइट डाउन, आई एम गिविंग यू सम टाइम टू राइट द हार्ड वर्ड्स. ओके,
ओके स्टूडेंट्स, सो फ्रॉम मंडे आवर स्कूल्स विल रीओपन, सो वी विल डिस्कस एक्सरसाइज इन अवर क्लासरूम। ओके, सो आज का आपका होमवर्क है, आप जब भी स्कूल में आओ तब आपको पोएम नंबर 8 तक का आपकी जो फेयर बुक है वो कंप्लीट होनी चाहिए। ओके, एंड टुडे इज योर होमवर्क, प्लीज नोट डाउन, राइट पोएम नंबर 8 इन योर फेयर बुक। हार्ड वर्ड्स एंड ग्लोसरी ऑल्सो। ओके, सो दिस इज योर टूडेज होमवर्क। ओके स्टूडेंट्स, नाउ आई एम गोइंग टू एंड एट दिस सेशन हियर, सो सी यू इन अवर नेक्स्ट क्लास, टिल देन स्टे होम, स्टे सेफ, हैव अ नाइस डे।